आप क्या लाए हो? चॉकलेट। चॉकलेट। आ जाओ आ जाओ आ जाओ। नेक्स्ट। आप दोनों क्या लाए हो? खुद को। देखो अब बाहर निकलो। नेक्स्ट। आप दोनों क्या लाए हो? कोल्ड ड्रिंक। और चिप्स। वाओ, आ जाओ। नेक्स्ट। भैया आपकी नो एंट्री। अरे क्यों? बड़े नॉट अलाउड। मैं पिज्जा लेके आया हूँ। पिज्जा? लेकिन हम 6 लोग हैं और सिर्फ एक पिज्जा। नो एंट्री। अरे ये डोमिनोज बिग बिग चीज बर्गर पिज्जा है। मतलब अरे सबका पेट भर जाएगा इसमें। चीज बस भी है इसमें। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। मैं कौन वाला मैं लूंगा? पनीर वाला, मैं मशरूम वाला लूंगा। गाइस चीज तो देखो। गाइस आउट है। बच्चों हम भी आ जाए। मम्मा पापा आप नहीं, बड़े नॉट अरे अलाउड। बिग बिग चीज बस पिज्जा लाए हैं। आ जाओ। हैं? ओए नहीं, ओए हाँ, अरे खा तो लिया पिज्जा। गाइस एक और पिज्जा खाओगे? आ जाओ। ओके